तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और ये है अपना प्यारा सा स्कार। और अभी मैंने कुछ वीडियोस वगैरह शूट की थी ऑफ रोडिंग की, पर क्या हुआ कि मेरे मोबाइल में थोड़ा इशू आ गया जिसकी वजह से वो रिकॉर्ड नहीं हुई। तो अभी हम दोबारा से इसको किक मारते हैं। और ये एक आज मैं नए रोड पे आया हूँ। तो आज हम इस रोड पे भी थोड़ी सी ब्लॉगिंग करेंगे। और ब्लॉग करते करते हम फिर से जाएंगे उस ऑफ रोड एरिया पे। भाई काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया मेरे को। पहाड़ के वाली फील आ रही थी जैसे आप पहाड़ पे बाइक चला रहे हो। अगर मेरा पेट्रोल ने मेरा साथ दिया तो मैं ज़रूर उस साइड में जाऊंगा। और पेट्रोल का साथ लेने के लिए अपनी अभी के लिए इस बाइक का पेट्रोल हम बंद कर देते हैं और थोड़ी सी बाइक को खींचते हैं ताकि आपको देखने में मज़ा आए। और गला मेरा थोड़ा सा खराब है। आगे से आ रही है गाड़ी तो यहाँ से जाएंगे वापस। मौसम नहीं है भाई। फिर हम यहाँ से जा रहे हैं वापस एरिया की तरफ। अभी दूर होने वाला निकलते हैं। कल जो है काम करेगा जानकारी को बताना। तो मुझे तो लगता है मेरा ऑफ रोड अभी से शुरू हो गया। जाने दो बाइक को जाने दो गाइस। एक्सीलेटर में हम आ गए ना, हाथ में आए या पाँव में नीचे आ जो एक्सीलेटर कहता है कि मेरे को दबाओ। अगर बाइक आ जाए तो कहता है मेरे को खींचो। और अभी पेट्रोल भी थोड़ा फास्ट छोड़ा और करके मेरे पास फ्यूल अभी इतना नहीं है। मैंने फ्यूल अप कराना था लेकिन मेरे पास आसान नहीं है क्योंकि वो जगह थोड़ी दूर है। तो मैं अकेला वहाँ पे जाना नहीं चाहता। और ये देख सकते हो आप, स्टार अपना जो मानते ही नहीं है भाई। ये चेक करो, स्टार अपना मानते ही नहीं है। लगता है मेरे को जो है ना दूर थोड़ा तेज चला दो। वाला एरिया जहाँ से मैंने ऑफ रोड शुरू किया था दोबारा से उसी पे जाते हैं। यहाँ पे फ्यूल ख़त्म हो गया तो वहाँ पे भाई समझ जाना कि अभी काम खराब हो गया। ओह भाई ऐसी जगह मैं इस बाइक को गुजारूँगा ना, आप सोचो। ये और पाकिस्तान में मोटो ब्लॉगिंग करना भी एक अज़ाब है। यानी कि यहाँ पे मोटो ब्लॉगिंग उस तरीके से अपनी जितना इंडिया में ज़्यादा है ना उतना ही इधर भी है। ठीक है गाइस। वो ये मेरा थोड़ा सा ऑफ रोड वाला एरिया था जहाँ पे मैं पहले आया था। और नहीं हो पाई कोई नहीं आगा भाई, आपके लिए कुछ भी कर सकता है। क्या करना है, प्यारा सा लाइक कर देना। और ये चल गया अपना कार दोबारा से। अभी हम ऊपर चढ़ के आ गए हैं और हम कोशिश करेंगे कि हाँ अच्छा लोग आपके लिए लाता रहूँ मैं बस। तो शेयर करो वाइज़र कर लेते हैं ऊपर क्योंकि अभी हम ऑफ रोड जा रहे हैं ताकि क्योंकि मेरा ब्लैक वाइज़र है इसका, ताकि मेरे को अच्छे से नज़र आए आगे क्या है क्या नहीं है। क्योंकि कैमरा भी लगा होता है तो फिर कई प्रॉब्लम बन जाते हैं। अभी हम इसको यहाँ से ऊपर चढ़ाएँगे और फिर वापस आएंगे और इधर से जाएंगे क्योंकि उस साइड पे कांटे ज़्यादा भाई स्पीड से। चेक किया आपने। हाँ
क्या बात है। अभी हम इसको यहाँ से वापसी कर लेते हैं ताकि अभी मैं यहाँ से गिर भी सकता था नीचे, पर कोई नहीं। अभी हम यहाँ पे 1000 राउंड भी लगाएंगे और यहाँ से हम इसको ऊपर चढ़ा लेते हैं। अभी ज़्यादा मज़ा आ रहा है, पहले इतना मज़ा नहीं था मेरे को, अभी ज़्यादा मज़ा आ रहा है। हम फाइनली आ गए हैं दूसरी साइड में, यहाँ से हम बाहर जाएंगे और ऑफ रोड करने में मेरे को मज़ा बहुत आया। अभी हम यहाँ से दोबारा नीचे गाइस, फ्यूल बहुत लगता है, मेरी बाइक फ्यूल बहुत खाती है, पर कोई बात नहीं। भाई साहब क्या जुल्म है, क्या जुल्म है यार। हेलमेट भी मेरे बज रहा है बार बार ग्लासेस को, क्योंकि मैंने ग्लासेस लगाए होते हैं एटलीस्ट, और मेरे ग्लासेस को बजता है। और रिएक्शन चेक करो भाई के मेरी तरफ देखने लग पड़े। चेक करो यार, सारे लोग जो है ना बस ओ भाई, आज मैंने दो कंटेंट एक साथ निकाल लिए। क्या बात है भाई, रिएक्शन भी आज ही निकाल लिया भाई साहब। यार ये स्कार आपको पता भी चीज़ नहीं, कोई लाविश किस्म की चीज़ है यार स्कार, समझा करो बात को। वहाँ से वापस अब हम वापसी की तरफ जाते हैं, और एक दफ़ा फिर से हम अभी मेरा इरादा है कि मैं इस एरिए में जाके जो है ना बनाऊँ एक ऑफ रोड वीडियो, क्योंकि दोनों साइडों में ऑफ रोड ज़्यादा बना रहता है, और ऑफ रोड जो है ना भाई अपना पसंदीदा है। और ये छोटे छोटे बच्चे देखो गाइस आ रहे हैं अभी अपने स्कूलों से। अच्छी बात है यार, पढ़ना चाहिए। मैं तो स्कूल से होके आ भी गया हूँ, क्योंकि मैंने तो इधर ही मेरा नज़दीक में स्कूल है, और मैं होके आ गया हूँ पर स्टडी वगैरह करके। तो फ्री टाइम में आप सबके लिए हम एक मज़ेदार ब्लॉग बना रहे हैं। मेरे को तो बहुत मज़ा आता है ब्लॉग वगैरह करने में, और आप लोग भी बस देख दिया करो, प्यार दे दिया करो अपने भाई को। यहाँ से अभी हम कोशिश करते हैं ऊपर चढ़ाने की। बाइक चढ़ जाएगी, चढ़ जाएगी, चढ़ गई, क्योंकि अपने सार में जो है ना भाई खूंखार शेर का खून है, खूंखार शेर का। भाई ये किस तरह का ऑफ रोड हुआ। यहाँ पे तो रास्ता भी बना पड़ा है थोड़ा थोड़ा। ओ भाई ओ, और वो चेक करो बच्चे देखो फिर से मेरी तरफ देख रहा है, बच्चा हो, क्योंकि भाई कैमरा एक ऐसी चीज़ है जो बंदे को अट्रैक्शन देती है अपनी तरफ आने की, मतलब कि बंदे को कैमरा जो है ना अट्रैक्ट करता है। और आगे हम वापस से नीचे, और एक अभी फिर से हम एक राउंड मार के आते हैं, दूसरे रोड पे चलते हैं गाइस। फर्स्ट ब्लॉक वाले रोड पे हम चलते हैं अभी, और मैं आपको कहता हूँ कि आपको मज़ा बहुत आने वाला है अगर आप मेरे साथ अटैच रहेंगे, क्योंकि आने वाले टाइम में मैं लेने वाला हूँ एक होंडा। ठीक है, आने वाले टाइम में मैं लूँगा एक होंडा बाइक, जिसपे हम मॉडिफिकेशन भी करेंगे। इसकी भी मॉडिफिकेशन सीरीज़ हम शुरू करने वाले हैं, बहुत जल्द इसकी भी आपको मॉडिफिकेशन सीरीज़ मिल जाएगी, और मज़ा बहुत आने वाला है। और अगर मेरा पेट्रोल ख़त्म हो गया तो आपको सब्सक्राइब फिर नहीं भी ख़त्म होगा फिर भी करना पड़ेगा, ख़त्म होगा तो फिर भी करना पड़ेगा। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। और मेरी आंखों से आ गया है पानी, जिसको मैं नीचे, और इसको हम भाई साहब भी हम थोड़ी देर रुकते हैं, क्योंकि मेरी आंखों से पानी आने लग पड़ी हैं। और भाई साहब
ओ भाई ये क्या है, इसको तो मैंने देखा ही नहीं। चेक करो गाइस, चेक करो ये क्या सीन हो गया मेरे साथ, इसको तो मैंने चेक किया ही नहीं गाइस। ये अड़ा भी मेरे ख्याल अभी है, क्योंकि अगर इतनी देर का अड़ा हुआ है तो टायर घूम रहा था तो ओह हो गर्म था, मैंने हाथ लगा दिया। भाई पेंट ना खाड़ी मेरा, अड़ा किधर हुआ, निकल गया। ये अभी अभी मेरे ख्याल से लगा है और इसको हम फेंकते हैं उधर। गाइस मैंने अभी अभी देखा कि ये तो ओ हो तो गाइस बहुत जो है काम ख़राब हुआ है। तो अभी हम यहाँ से भी जाने लगे हैं, काम शाम थोड़ा सा जो मेरा वो हो गया था ख़राब, वो मैंने सेट कर लिया है और अभी हम चलते हैं एक दोबारा से एक बॉम सी राइड का मज़ा लेने। भाई साहब बॉम राइड करेंगे आज, बॉम कार के साथ, कार के साथ। कार का साउंड चेक करो आप, कार एकदम जैसे फाड़ता नहीं है कार शेर, वैसे तो ये फाड़ भी छोड़ते हैं गाइस, बहुत मज़ा आता है। पर कैमरे के भीड़ की वजह से जो है ना मेरे लिए हम थोड़ा सा सोच रहे हैं ये रोड भी अच्छा नहीं है एकदम भाई, खूंखार रोड है, गिरे तो छील के रख देगा। आराम से चढ़ते हैं, एक हाथ ऐसे चढ़ते उसके बाद भी यूज़ करूँगा। उम्मीद करता हूँ कि खूंखार शेर में ये जो मेरा खूंखार शेर है स्कार है, ये मेरा साथ नहीं छोड़ेगा। निकलते हैं यहाँ से। अब बच्चे मेरी तरफ देख के कर रहे हैं, ये क्या है बच्चों, तुमको नहीं पता ये व्लॉगिंग सेटअप है भाई साहब, मेरी तरफ देख रहा है बच्चा। यार क्या यार, व्लॉगिंग करना भी एकदम भाई मुश्किल काम है यार। तो ये रोड मैं ज़्यादा नहीं जाऊंगा क्योंकि मुझे ये रोड पसंद भी नहीं है ज़्यादा। पहले मैं इस रोड पे आया था आपके लिए ताकि मैं इधर आपको ये खींच के दिखाऊं, और अभी मैंने हल्की सी खींची पर भाई साहब हम इस बार जो व्लॉग्स करेंगे ना वो बहुत लाविश किस्म के व्लॉग्स होंगे भाई। पहले भी मैंने एक अपना व्लॉगिंग चैनल खोला था पर गाइस मुझे वो क्या सीन था कि मेरी समझ में नहीं था आ रहा वो व्लॉगिंग चैनल, तो मैंने बंद कर दिया। और अब आपका भाई आ गया है मोटो व्लॉगिंग की तरफ, जो भाई आपको एकदम खूंखार शेर की फीलिंग कराएंगी। थोड़ी सी खींचते हैं भाई, खींचते हैं। क्या बम मार रहा है, अब आपको मैं इस्लामाबाद के H9 की रोडें याद करा दूँगा, आपको रोड याद हो जाएंगे सारे। क्या साउंड है बाइक का, ये देखो, ये चेक मेरी हरकतें चेक कर रहे हो आप, ये वाली हरकतें भाई। अगर मैं आपको जिस तरह मैं घर में वैसे रहता था आप बोलोगे भाई एक के फैमिली का जो ओनर है ना, यानी कि असलान, मेरा नाम असलान है। और असलान मैंने एक के ब्लॉगर मैंने इसलिए रखा है कि भाई मुझे पसंद आया था। एक के फैमिली जो है ना मेरे को पसंद आया था, असलान फैमिली रखा तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाना था। और नहीं किया क्योंकि मैं लोगों की तरफ मेरा ध्यान था। बंदे
तो कोई रिएक्शन ही बस्ती में तो धीरे ही चलेंगे। इधर के बच्चे अच्छे बच्चे होते हैं। चेक किया, साउंड चेक किया यार, और मेरे वाला एक साथ तो घर एक साथ मेरे को बाइक को चलाना पड़ रहा है। कोई मेरे क्लासेस आ जाता है तो बीच रोड आ जाते हैं, फिर बोलते हैं भाई मारने वाले की सब्जी है भाई, जल्दी नौकरी हो जाए। मैं अभी तो इधर स्लो चल रहा हूँ तो भाई इधर ऊपर कर लेते हैं भाई। और सब मेरी तरफ देखी जा रहे हैं, मैं कोई नया युवा आ गया हूँ इस दुनिया में क्या। और चेक कितना रिलैक्स चिल मूड में भाई जाके जा रहे हैं सब। भाई साहब ये मेरी पूरी बस्ती थी। अभी गलियों के अंदर मेरा जाने का मूड तो नहीं है, लेकिन कोशिश करता हूँ कि मैं जाऊँ गलियों के अंदर। यहाँ से वापस मोड़ लेते हैं और प्यारा सा ब्लॉग बनाते हैं। इस साइड में तो मैं जाऊँगा नहीं क्योंकि ये भी ऑफ रोड ही बन जाता है। तो हम जाएंगे सीधा एक गली में। और ओ भाई भाई गलत हो गया, कांड हो गया। मेरे ग्लासेस टूट गए हैं भाई मेरे ग्लासेस टूट गए हैं। तो कभी हम जा रहे हैं घर की तरफ वापस। मुझे मेरा दोस्त मिल गया था और कुछ काम था उसको, तो उसके साथ मैंने जो है हमने अपनी टीचर को छोड़ना था। तो मैंने अपनी बाइक से बात किया थोड़ा सा और मेरा काम भी चल जाएगा। और अभी जो है मैं सीधा घर जा रहा हूँ, घर जाके ब्लॉग खत्म करेंगे। और फिर भाई गलियों में अभी नहीं जाएंगे, गलियों में हम अपनी नई बाइक जब लेंगे तो तब हम जाके वहाँ पे एक मज़ेदार सा ब्लॉग शूट करेंगे रिएक्शन वीडियो पे। उसके अंदर हम सर दूसरा इंस्टॉल करवाएंगे। अभी इसके अंदर तो मैं जो है मेन चीज़ें सिर्फ वो इंस्टॉल करवाऊँगा, पर वो जो बाइक होगी उसके ऊपर हम फुल जो है ना भाई अपना शौक जो है वो आधार करेंगे। चलो अभी इस गली में घुसते हैं बस थोड़ा सा। यहाँ पर तो बंदे हैं। गाइस मज़ा बहुत आता है, पर अभी मैं छोटे छोटे व्लॉग भी चलाऊँगा। बाद में हम अपने व्लॉग्स का जो है टाइमिंग बढ़ा देंगे। तो अभी सीधा घर जाके एक स्टॉप लगाते हैं और भाई साहब ये वाली बाइक भी हम अपने पास रखेंगे और एक नई बाइक भी हम लेके आएंगे अपनी बाइक कलेक्शन। तो ये अपनी जो है बाइक है गली है। ये अपनी दूसरी बाइक है गाइस। और यहाँ पे भी हम स्टॉप लगाते हैं और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।